हेलो गाइस, बहुत से लोग पूछते हैं कि भाई ऑल्टो का इंजन कैसा है। ये पुरानी वाली ऑल्टो 2015 वाली जिसमें आ रहा है ये वाला इंजन 800 सीसी का 800 सीसी का इंजन है। काफ़ी अच्छा इंजन है और हमने इसको अभी चलाई है सिर्फ 30,000 किलोमीटर। और उससे पुरानी ऑल्टो थी हमारे पास, उसको हमने चला ली है 2.5 लाख किलोमीटर। काफ़ी बढ़िया चलती है वो, जिसका रिव्यू था ऑल्टो को थार बना दिया वही। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी जाइए वॉच कीजिए। और भाई काफ़ी बढ़िया इंजन है इस गाड़ी का। ये गाड़ी पहाड़ में भी गई है, हर जगह गई है। काफ़ी बढ़िया इंजन है। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दो भाई, 1K करा दो। बाय बाय गाइस।